बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। स्टार पाकिस्तानी कुकिंग के साथ मैं हूं शबाना, और आज जो रेसिपी आपके साथ शेयर करने जा रही हूं ये है चिकन पराठा। बहुत ही टेस्टी और बहुत मज़े की रेसिपी है। तो चलिए अब हम चलते हैं रेसिपी की तरफ और इन इंग्रेडिएंट्स की तरफ। मैंने ले लिया है हाफ़ के जी चिकन और इसको मैंने बॉईल करने के लिए रख दिया है। इसको हम अच्छे से बॉईल करेंगे। और एक साइड पे मैंने ले लिया है मैंने ले लिया है 1 कप फ्रेश कोरिएंडर, हरे धनिए का, और साथ में मैंने कुछ पत्ते ले लिए हैं मिंट के अकॉर्डिंग टू टेस्ट। 1 अदद मैंने प्याज ले लिया, उसको बिल्कुल बारीक कर लिया है। 3 से 4 मैंने हरी मिर्चें ले लिए हैं। अदरक मैंने ले लिया है तकरीबन हाफ मैंने पीस ले लिया है, 1 इंच का टुकड़ा अदरक का। और मैंने इसमें ऐड किया है सॉल्ट अकॉर्डिंग टू टेस्ट, रेड चिली पाउडर अकॉर्डिंग टू टेस्ट, टर्मरिक पाउडर 1 टीस्पून, कोरिएंडर पाउडर 1 टीस्पून, ज़ीरा मैंने 1 टीस्पून ऐड किया है। इसके अलावा मैंने इसमें अनारदाना हाफ़ टी स्पून ऐड किया है। इन सब चीज़ों को मैंने अच्छी तरह से कूट लिया है कुंडी में। हम इनको कूट के मैंने इनको मिक्स करके रख लिया है, ये देखें। अब मैं ले लूँगी चिकन को। चिकन को मैंने निकाल के उसको मैंने श्रेड कर लिया और उसको भी मैंने पीस लिया है कुंडी में कूट कर हम अच्छी तरह चिकन को ऐड कर देंगे अपने इसी मसाले के अंदर। ये देखें, हम इसको बिल्कुल क्रश कर देंगे। ये सब काम हम ब्लेंडर में भी कर सकते हैं, मगर कुंडी में अपना ही एक जायका है, पीसने का टेस्ट अलग होता है। इन सब चीज़ों को हमने इसमें मिक्स कर दिया है मसाले में। बहुत अच्छे तरीके से हाथ की मदद से हम इसको मसलेंगे और मिक्स करेंगे। पराठों के लिए मैंने आटा गूंद कर पहले से रखा हुआ है। आटा गूंदने का मैंने पहले भी आप देख सकते हैं चैनल में, मैंने ये शेयर किया हुआ है। अब इस जगह पर मैंने फिर से टेस्ट किया है। जो चीज़ें मुझे कम लग रही हैं, जो इंग्रेडिएंट्स मैं वो मज़ीद ऐड कर लूँगी। पेड़ा बनाकर हमने 2 पेड़े एक ही साइज़ के लिए और उन दोनों को बेल लिया है। बेलने के बाद हमने एक पेड़े को रोटी जो हमने बेली थी उसके ऊपर हमने फैला दिया है मसाला। जो हमने बनाया था मिक्सचर, उसको मैंने फैला दिया है। बहुत अच्छे तरीके से हम उसको मिक्सचर को लगा लेंगे। फिलिंग के लिए हम इसको यूज़ करें। हाथ की मदद से हम उसको थोड़ा प्रेस कर लेंगे ताकि आटे के साथ चिपक जाए अच्छे तरीके से मसाला। और जब रोटी को हम फैला कर डालेंगे तवे पर तो वो बाहर नहीं निकलेगा। हम इसलिए साइड्स को भी प्रेस कर लेंगे ताकि अच्छी तरह जुड़ जाएं आपस में। बहुत अच्छे तरीके से हम इसको 2 वजह से हम इसको अच्छी तरह हाथों से प्रेस करें ताकि एक तो वो दोनों साइड्स जो हैं वो जुड़ जाएंगी और मसाला बाहर नहीं गिरेगा, मिक्सचर बाहर नहीं गिरेगा। दूसरा, रोटी जो है वो साथ साथ फैलती जाएगी। मैंने उसको बेला नहीं है, मैं हाथों की मदद से ही उसको प्रेस करके उसको फैला रही हूँ और उसको इसी तरह से वो बेली जाएगी और वो उसकी लेंथ भी लंबी हो जाएगी। ये देखें, एक्सपेंड हो गई है रोटी। अब हमने एक साइड पे तवा गर्म होने के लिए रखा हुआ है। उस पर हम हल्का सा ऑयल डालेंगे तवे पर, और उसके ऊपर मैंने डाल दी है रोटी। मैंने इसको ज़्यादा छेड़ा नहीं है, हाथों की मदद से मैंने इसको एक्सपेंड किया है, इसको बड़ा किया है और मैंने इसको फैला दी है तवे पर। जब तक वो साइड पक रही है हमने इसके ऊपर ऑयल फैला दी है। और अब हम इसको साइड को चेंज कर देंगे क्योंकि हमें यकीन है कि वो साइड पक चुकी होगी। और अगर आप कच्ची रोटी में इसको साइड को बदलाएंगे तो रोटी टूट जाएगी, सारा मिक्सचर बाहर निकल जाएगा। ये देखें, ये साइड तकरीबन इतनी पक चुकी है कि अब इसको टूटने का ख़दशा नहीं है। हम इधर ऑयल भी लगा देंगे और
तब तक वो साइड भी पकती रहेगी। मीडियम लो फ्लेम पर हम इसको पकाएंगे ताकि अंदर तक ये पक जाए और कोई चीज़ कच्ची ना रह जाए। ये देखें कितने अच्छे तरीके से पक चुका है हमारा पराठा। हम इसको साइड्स भी इसकी हम अच्छी तरह सेक लेंगे ताकि कच्ची ना रह जाए। बहुत अच्छे से हमने इसको सेक लिया है। हमारा पराठा रेडी हो चुका है। अब हम इसको निकाल लेते हैं प्लेट में। मैं आपको ये देखिए कितना अच्छा पक चुका है। उम्मीद है कि आपको मेरी रेसिपी पसंद आएगी। आप इसको चटनी के साथ ट्राई करें, केचप के साथ ट्राई करें, चाय के साथ इसको यूज़ करें। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें जिन्होंने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया, और मेरी रेसिपीज़ को लाइक करें, शेयर करें, और मुझे प्लीज़ ज़रूर बताइए करें कि आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लग रही हैं। मैं आपको एक मर्तबा दिखा देती हूँ फिलिंग जो हमने बनाई थी। ये देखिए हमारा पराठा कितना अच्छा लग रहा है। आप इस रेसिपी को अपने घर पर ज़रूर ट्राई करें, मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसी लगी। फिर किसी नई रेसिपी के हमरा आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे। तब तक के लिए अपना बहुत सा ख्याल रखें और हमारे चैनल को वॉच करते रहें और सपोर्ट करते रहें। अपना बहुत सा ख्याल करें। टेक केयर। अल्लाह हाफिज़। थैंक्स फॉर वॉचिंग।